कामयाबी का एक राज है मिगेल। उसे पाने के लिए अच्छा बुरा जो करना पड़े करो, बस मंजिल हासिल करो, चाहे वो रास्ता गलत ही क्यों ना। रास्ते की परवाह करूंगा तो मंजिल बुरा मान जाएगी। मुझे कोई परवाह नहीं आप मुझे पसंद करते हैं या नहीं करते हैं, बस मुझे जीतते रहने से मतलब है। चारों तरफ धोखेबाजी है, सारे नियम खोखले हैं। तो आपका स्वागत है इस छल कपट के दौर में। अब कुछ भी सही या गलत नहीं है आज के इस युग में। या तो सत्ता में बने रहना या सत्ता से बाहर हो जाना।